तो ये हमारा एक मेलबॉर्न कंपनी का टीवी है। कोई भी एलईडी का ब्लैंक स्क्रीन या नो डिस्प्ले की यही प्रॉब्लम इसी तरह से ठीक किया जाता है। तो आपका अगर मदरबोर्ड में प्रॉब्लम है तो आज हम ये खोलेंगे, इसके पूरे नट बोल्ट खोलेंगे और स्क्रू खोल के आपको बताएंगे कि मदरबोर्ड कैसे चेंज होता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सुनो दे। ये जो है तो हमने ये मदरबोर्ड निकाल दिया। और अगर आपके भी एलईडी को ऐसा कुछ प्रॉब्लम तो ये आप देख सकते हैं, ये पुराना मदरबोर्ड है जो कि हमने चेंज किया है। मेलबॉर्न कंपनी का एलईडी है, आप देख सकते हो। तो इसमें होता कुछ नहीं है। ये जो ऑन ऑफ के किट है, ये 2 वायर और ये एक कॉर्ड, बस इतना कनेक्शन हमने निकाला है। और ये जो है तो ये डिस्प्ले का स्क्रीन का कनेक्शन है, इसे हम कुछ भी नहीं करेंगे। और ये नया हमारा पैनल, ये न्यू मदरबोर्ड, ये ओल्ड जो हमने खोला है और ये न्यू वाला जो अभी हम इंसर्ट करेंगे। ये न्यू मदरबोर्ड है जो कि अभी इसमें ये बैठेगा। आप देख सकते हैं गाइस, ये हमने नया मदरबोर्ड इसकी अनबॉक्सिंग की है और ये नया बॉक्स अब आप जोड़ेंगे। अभी इसके हम कनेक्शन कर रहे हैं। कॉर्ड भी नहीं इंसर्ट करेंगे। अभी हम टेस्टिंग करेंगे। तो गाइस देख सकते हैं हमारे यहाँ पर लाइट आ चुकी है। तो यहाँ पे देखेंगे हम कि हमारा एलईडी ऑन हो चुका है। अभी हम स्क्रीन देखेंगे, एक सेकेंड। तो आप देख सकते हो ये हमारा ये एलईडी की स्क्रीन आ चुकी है। ओके।